तो व्यू केमती लगुच आशा कर भल लगुत ए भल न लगे भी लाइकटा मार दियो। तो गोटे घंटार बस ट्रावेल पर पुरी रू आम आसिक पहुँचे भुवनेश्वर स्टेशन रे। ट्रेन आसपाई तो ये पाखापाखि आहरी 2 घंटा लेट अच्छी तथापि देखिए बसिक वेट करवा। तो स्टेशन में तो आम आसिक पहुँची कि ट्रेन आसबार गोटे घंटा लेट अच्छी ताहले हमको गोटे घंटा वेट करने पड़ो। हो चलू ये पेट पूजा हो जाओ। पनीर पिज्जा केते 55। गोटे घंटा बसिकी कौन करवा चलो खाईदे टे। पेट पूजा तो हो गला एबे खाली ट्रेन अपेक्षा रे कारण कथार अच्छी गर्लफ्रेंड और इंडिया ट्रेन छड़ा सब बेले लेट। तो ट्रेन तो आसी चलो जीवा लेट है चलो। आमे मैंने एक्चुअली बाइक रे जीवार गोटे प्लानिंग थिला ट्रिपटा किंतु ट्रेन रे जीवार गोटे ही रीजन जोटा कि ट्रेन टा जो रूट रे जाऊँगी जो टनेल देकी जीव काली सकाळ हेला आपण मानकु मु व्यू देखैबी से टनेल पर ही एक्चुअली आम जाऊँ तार जो व्यू आसो आपण मैंने देखिए। ट्रेन रे तो आम बसईचु किंतु जेहेतु राति है फुटेज किसी नहीं हेनी काली नवा कहीं राति जब मुझे बकर बकर भी आंटी मैंने मत मारिदेवे। फाइनाली सकाळ होगला चलो।
तो फाइनाली आसिक तो आम पहुँची जाइचु ये 3 दिन स्टे अच्छी तो 3 दिन गोटे गोटे वीडियो आसो अलग अलग डेली अलग अलग प्रोग्राम अच्छी तो चलो देखा जाओ। छोट रूम सीधा मो बेड गरीब लोक आगे पैसा नहीं अल्प स्वल्प रहा पड़ो तो रूम रे तो पहुँची गलु आसिक देखा जाऊ ए रेडी होगा जल्दी जल्दी रेडी होगा तापर देखा कड़े जा वाटरफॉल अच्छी आउ डैम अच्छी आज दुटा जगह बुलिया तब काली चलो।